हेलो गाइस, आपका भाई फिर से आ गया एक नई वीडियो लेके। तो आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग एंड क्विक रिव्यू करेंगे एक RGB मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की, जो कि आता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से। तो ये प्रोडक्ट मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर करके मंगाया है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। प्रोडक्ट की पैकिंग तो काफ़ी अच्छी की गई है। तो चलिए करते हैं, इसका पैकेज खोलते हैं। अगर बात करें पैकिंग की तो इसको हम 5 स्टार देंगे। एंड इसका बॉक्स अभी निकाल लेते हैं हम पैकिंग से। तो सबसे पहले हमें बॉक्स देखने को मिल जाता है जिसपे कॉस्मिक बाइट का लोगो है। एंड एक कीबोर्ड का मॉडल आप देख पा रहे कि CBGK05 टाइटन। एंड यहाँ पे कुछ इसके फीचर्स दे रखे हैं। एंड ये कीबोर्ड मुझे कुछ 600 के अंदर में मिल गया है। अगर आपको भी जानना है कि आपको ये कैसे लेना है एंड क्या ऑफर्स मैंने लगाया है तो आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। तो ये कीबोर्ड का बॉक्स भी परफेक्ट कंडीशन में, कोई डैमेज नहीं है। तो इसे भी खोल लेते हैं जल्दी से। तो कीबोर्ड के बॉक्स से हमने सील खोल दी है। अभी जल्दी से अपना कीबोर्ड निकाल लेते हैं बाहर। तो जैसे ही बॉक्स ओपन करते हैं सबसे ऊपर हमें एक यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाती है, जो बस दिखाने के काम है और किसी काम तो आती नहीं है। तो इसे भी रख देते हैं साइड में। देन ये आता है हमारा कीबोर्ड। फुल पैकिंग तो काफ़ी अच्छी की गई है इसकी। तो इसे भी निकाल लेते हैं एंड रखते हैं कीबोर्ड को साइड। एंड तो इसके ऊपर का भी कवर निकाल लेते हैं तो हमें अपना कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। तो फर्स्ट लुक में कीबोर्ड तो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। एक प्रीमियम फील देखने को मिल जाती है हमें। एंड जो इसकी केबल है वो भी एक ब्लेडेड केबल है, जो कि काफ़ी मजबूत क्वालिटी का है। एंड एक लॉन्ग लास्टिंग केबल लग रही है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। एंड जो कीबोर्ड की कीज़ है वो भी काफ़ी अच्छे हैं। एंड जो इसकी बॉडी है वो ऊपर से एल्यूमिनियम की है, नीचे से फाइबर की है। तो जल्दी से कनेक्ट करके अपना कीबोर्ड चालू कर लेते हैं। तो जो हमारी कीबोर्ड है वो भी ऑन हो गया है। एंड इसमें आपको क्लिप भी देखने को मिल जाता है, जिससे आप अपने कीबोर्ड का एंगल थोड़ा ऊपर कर सकते हैं। एंड देखने में तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है कीबोर्ड। एंड जो इसकी RGB LED है वो भी काफ़ी अच्छी है, जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है। 600 रुपीज़ में ये काफ़ी अच्छी डील हमें देखने को मिल जाती है। बस इस कीबोर्ड की एक डिसएडवांटेज है, जो कि इसमें बहुत कम LED इफेक्ट्स हैं। एंड आप इसमें ब्राइटनेस कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो एंड ये इसका एक फीचर है कि जो आप एक्सीडेंटली आपका विंडोज़ की प्रेस होती है उसको भी आप लॉक कर सकते हैं। एंड आपको फंक्शंस भी देखने को मिल जाती है स्पेसिफिकली। एंड बाकी इसकी कीज़ काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। एंड बात करें इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए तो आपको फंक्शन कीज़ एंड पेज अप एंड पेज डाउन की दबा के इसकी ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हैं। एंड बात करें इसके इफेक्ट को चेंज करने की तो फंक्शन की एंड ये एक स्पेसिफिक की दे रखी है, जिससे आप इसका इफेक्ट भी चेंज कर सकते हैं। तो हमें ये कीबोर्ड कुछ 600 के अंदर में मिल गया है। एंड अगर आपको भी ये लेना है तो आपको भी कुछ ऑफर्स लगाने पड़ेंगे, जैसे कि हमें डेबिट कार्ड यूज़ करने पे ऑफ़र मिला था, जिससे हमें काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल गया है। बेसिकली ये आपको 800 के आसपास मार्केट में मिल जाता है। एंड अगर आप ऑफ़र में लेते हैं तो आपको ये 600 में मिल जाता है। कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, इसमें एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.